नमस्कार, जय हिंद। मैं रोहित कुमार आपका स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बड़े एजुकेशन चैनल वाई स्टडी विच पार्ट वन अकेडमी। तो बच्चे, सुबह के 9 बज चुके हैं और आप जुड़ चुके हैं रोहित सर के साथ, जहां आप देखोगे रेलवे जीके। अब तक हम लोगों ने अलग अलग सब्जेक्ट में पढ़ा, कभी हिस्ट्री, कभी ज्योग्राफी, कभी कुछ, लेकिन आज आप देखोगे रेलवे जीके। अब आप कहोगे सर रेलवे जीके में क्या पढ़ेंगे हम लोग? तो याद करिए, अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर लगाते होंगे तो रेलवे से संबंधित कई सारे जीके बनती हैं आपके लिए, कई सारे सवाल बनते हैं आपके लिए। तो कौन कौन जुड़ चुके हैं हमारे साथ? कौन कौन बच्चे जुड़ चुके हैं हमारे साथ? जतिन, राकेश कुमार, नीरज वैद्य, अमरजीत, सचिन। बच्चे, हमारी आवाज पहुंच रही है आप तक? प्रियंका सिंह, हमारी आवाज पहुंच रही है? अगर मेरी आवाजें पहुंच रही है तो बिल्कुल जरा थंब दिखाना बच्चे कि सर बिल्कुल आपकी आवाज प्रॉपर पहुंच रही है, मैं सुनाई पड़ रहा हूं। चलिए, तो आज देखते हैं रेलवे जीके में क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या पढ़ते हैं हम लोग, कैसे कैसे सवाल आपके पूछे जाएंगे। गुड मॉर्निंग एवरीवन, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। चलिए, सुनाई पड़ रहा है ना? चलो, क्या बात है, शानदार। अगर अभी तक आपने मुझे अनअकैडमी पे फॉलो नहीं किया है तो बिल्कुल फॉलो कर लीजिए, क्योंकि सर आपके लिए अनअकैडमी पे 3 लेक्चर रोज हो रहे हैं, 2 एसएससी और 1 रेलवे। तो एसएससी में जिनका पेपर बचा हुआ है सीएचएसएल, उनके लिए मॉक टेस्ट 11 बजे और शाम को 5:30 बजे रेलवे और फिर रात 10 बजे एसएससी चैप्टर वाइज। तो बिल्कुल बहुत मजा आएगा। अगर अभी तक आप नहीं जुड़े हैं तो बिल्कुल अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करने के बाद नाम सर्च करिएगा रोहित कुमार और फिर मुझे फॉलो कर लीजिएगा, ताकि आपको मैसेज पहुंच सके जब भी मेरी क्लास होगी, ठीक है। और अनअकैडमी पे मेरे जो कोर्सेज चल रहे हैं वो सर एक ऐसा कोर्स है जो आप जिस भी एग्जाम की तैयारी करते हो, पहले समझना, चाहे एसएससी की तैयारी करें आप, रेलवे की करें, डीआरडीओ की करें, या आप स्टेट लेवल का पेपर की करें, स्टेट लेवल एग्जाम की करें, ये सब कुछ एक एक सब्सक्रिप्शन में सब कुछ कवर, एक सब्सक्रिप्शन में। क्या बात है। रवि चौहान, गोस्वामी, सचिन, चलिए शुरुआत किया जाए। अब मैंने कहा था सर आज रेलवे के बारे में देखेंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। एक ऐसा चीज सवाल रेलवे से जुड़ी हुई, अगर आप 2019 से लेकर 2020 अभी तक देखोगे तो करंट अफेयर्स भी बनेंगे कई। तो आज मैं ट्रेडिशनल रेलवे की बात करूंगा और फिर किसी दिन मैं आपको बता दूंगा कि रेलवे से जुड़े हुए जितने सारे करंट अफेयर्स हैं, अगर मेरी बात आपको समझ आ रही है तो बिल्कुल थंब दिखाना। रेलवे से जुड़े हुए जितने सारे करंट अफेयर्स हैं, क्योंकि रेलवे से जुड़ा करंट अफेयर्स बिल्कुल अलग होगा, चाहे मैं बजट की बात करूं या फिर रेलवे स्टेशन से जुड़े हुए बात करूं, क्योंकि सरकार ने अब पीपीपी मॉडल पे लागू करना शुरू कर दिया है कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के आधार पे। ठीक है, आ रही बात समझ में? चलिए चलते हैं। आई एम फाइन सत्या, मैं बढ़िया हूं बच्चे, बिल्कुल फिट एंड फाइन आपके सामने। गुड मॉर्निंग जितने लोग देर से जुड़े हैं, गुड मॉर्निंग बच्चे। चलो, तो सर कहता भारतीय रेलवे विश्व का चौथा सबसे बड़ा रेलवे, अमेरिका, रूस और चीन के बाद, यानी अमेरिका, रूस, चीन है। भारत, हर साल भारत लगभग 23 मिलियन यात्रियों और 1060 मिलियन टन माल ढुलाई करता है। ठीक है, आ रही बात समझ में? यानी हर साल 23 मिलियन यात्रियों को और लगभग 1060 मिलियन टन माल ढुलाई करता है। अगर इलेक्ट्रिक ट्रेन की बात करें तो सर सबसे पहला जो इलेक्ट्रिक ट्रेन था, विद्युत ट्रेन, क्योंकि आपको पता होगा सबसे पहले ट्रेन की शुरुआत कब की गई? अरे सर बच्चों वाले सवाल करते हो आप। 16 अप्रैल 1853 को पहली बार लॉर्ड डलहौजी के नेतृत्व में, लॉर्ड डलहौजी के नेतृत्व में, यानी गवर्नर जनरल थे उस समय, पहली बार ट्रेन चला था भारत में 16 अप्रैल 1853 को। मात्र 34 किलोमीटर, 34 किलोमीटर। तो कहां? बंबई से लेकर थाने तक, बंबई से लेकर थाने तक। ठीक है, लेकिन अगर मैं पहले इलेक्ट्रिक ट्रेन की बात करें
विद्युत ट्रेन की बात करें तो 3 फरवरी 1925 को बॉम्बे वीटी और कुर्ला स्टेशनों के बीच चला। यानी ये भी कहां, ये भी बंबई में, ये भी कहां पर चला बच्चे, बंबई में, ये भी बंबई में। लेकिन जो कंप्यूटरीकृत आरक्षण की बात करते हैं, जो हम रिजर्वेशन लेते हैं, तो कंप्यूटर सिस्टम के माध्यम से पहला आरक्षण नई दिल्ली में वर्ष 1986 में देखने को मिलता है। कब, नई दिल्ली में वर्ष 1986 में देखने को मिलता है। ठीक है, आ रही बात समझ में। यानी पहला कंप्यूटरीकृत आरक्षण 1986 में। अगर मैं बात करूं सर राज्यों में सबसे अधिक रूट कहां पे है, तो आपको पता है कि यूपी, उत्तर प्रदेश जनसंख्या के मामले में धनी है, भले राजस्थान क्षेत्रफल के मामले में बड़ा है, क्योंकि 2 राज्य हैं, एक एरिया के एक आधार पे और एक पॉपुलेशन के आधार पे। तो पॉपुलेशन के मामले में, जनसंख्या के मामले में उत्तर प्रदेश धनी है, जो भारत के कुल रूट किलोमीटर का 13% यानी 13.5% हिस्सा रखता है। इसके बाद राजस्थान दूसरे नंबर पे, महाराष्ट्र तीसरे नंबर पे और आंध्र प्रदेश और गुजरात फिर लगे हाथ है। ठीक है, आगे बात समझ में। यानी समझना सवाल क्या कहेगा। अगर सवाल कहता है कि भैया बताओ सबसे ज्यादा जो किलोमीटर या सबसे ज्यादा ट्रेन रूट किस राज्य में है, उत्तर प्रदेश में है, इसके बाद राजस्थान होगा, इसके बाद आपका महाराष्ट्र और फिर आंध्र प्रदेश और गुजरात है, आंध्र प्रदेश और गुजरात है। ठीक है। अब सर संस्कृति एक्सप्रेस चला था, आपको याद होगा कब चला था ये, जब रविंद्रनाथ टैगोर की 150वीं जयंती मनाई गई, उसके उपलक्ष्य में संस्कृति एक्सप्रेस एक विशेष प्रदर्शनी ट्रेन थी। सवाल क्या बनेगा, संस्कृति एक्सप्रेस किसके जयंती यानी किसके 150वीं जयंती 150वीं जयंती के उपलक्ष्य में चलाया गया था, रविंद्रनाथ टैगोर के जयंती के उपलक्ष्य में चलाया गया था। अगर मैं बात करूं दुरंतो ट्रेन की, सवाल बनेगा दुरंतो ट्रेन को किसने शुरू किया, तो लालू प्रसाद यादव ने, और एकमात्र रेल मंत्री जो लगातार कॉन्टिन्यू जो लगातार 6 वर्ष तक बजट पेश किए हैं, 6 वर्ष तक लगातार बजट पेश करने वाले एकमात्र रेल मंत्री कौन है बच्चे, एकमात्र रेल मंत्री लालू प्रसाद यादव है। बात समझना, यानी एकमात्र रेल मंत्री लालू प्रसाद यादव जो लगातार 6 वर्ष तक बजट पेश किए हैं, और दुरंतो ट्रेन को शुरू करने वाले भी लालू प्रसाद यादव हैं, जो 2004-05 में रेल मंत्री थे। तो संपर्क क्रांति एक्सप्रेस के रूप में शुरू किया गया था। एट प्रेजेंट वर्तमान समय में 27 दुरंतो ट्रेनें चल रही है। कितने, 27 दुरंतो ट्रेनें चल रही है। ठीक है, आगे देखो, राजधानी एक्सप्रेस की बात करें तो सर राजधानी एक्सप्रेस को 1969 में लाया गया था सबसे पहली बार। तो सर राजधानी एक्सप्रेस नाम क्यों रखा गया, हमेशा देखना ये 2 राजधानी को जोड़ती है, एक अपने देश की राजधानी दिल्ली, एक अपने देश की राजधानी दिल्ली, और फिर दूसरे राज्य की राजधानी, राज्य की राजधानी, इसीलिए इसका नाम पड़ा है राजधानी एक्सप्रेस। आप जिस राज्य में रहते हो, आप जिस भी राज्य में रहते हो, वहां देखना उस राज्य के राजधानी से आपके दिल्ली कनेक्ट होता है राजधानी एक्सप्रेस से। चाहे मैं रांची की बात करूं, चाहे पटना की बात करूं, चाहे अटल नगर की बात करूं। क्यों अटल नगर, रायपुर का नाम बदलकर अटल नगर कर दिया गया है। आ रही बात समझ में, क्लियर है। क्योंकि हमेशा याद रखना 2 राजधानी के बीच में, जिसमें से एक देश की राजधानी मस्ट होंगी, देश की राजधानी मस्ट होंगी। ठीक है, आगे देखो, तो राजधानी में विभिन्न रेलवे स्टेशनों से भारत के विभिन्न राज्यों के, कहता क्या 1969 में पेश किया गया, जो नई दिल्ली की राजधानी में विभिन्न रेलवे स्टेशनों से भारत के विभिन्न राजधानी शहरों के उच्च गति कनेक्शन प्रदान करता है। भारत की सबसे तेज ट्रेन नई दिल्ली हबीबगंज शताब्दी एक्सप्रेस 155 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने वाले भारतीय सबसे तेज ट्रेन, जो शुरुआत में कहां, नई दिल्ली हबीबगंज शताब्दी एक्सप्रेस 155 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से
प्रति घंटे की रफ्तार से चलने वाली भारत की सबसे तेज ट्रेन 150 किलोमीटर प्रति घंटा की चरम गति से चलता है, जो भारत की सबसे तेज ट्रेन बनाता है। सभी शताब्दी ट्रेनों में पूरी यात्रा अप एंड डाउन एक ही दिन में कवर करती है। यानी अप एंड डाउन की बात करें तो क्या कहता है सर, जहां से ट्रेन खुली, मान लो कि ये डेस्टिनेशन है और एक यहां पहुंचना है मुझे, मान लो दिल्ली को जाना है, पटना से ट्रेन खुली और फिर दिल्ली से पटना, यानी एक ही दिन में आना और जाना। वो कौन ट्रेन सबसे तेज ट्रेन है? जो शताब्दी एक्सप्रेस है। वो कौन है? शताब्दी एक्सप्रेस है, बिल्कुल याद रखना। गजेंद्र राजावत जी पढ़ लो सवाल, तेजस की बात नहीं कर रहे। मैंने क्या कहा कि एक ही दिन आने और जाने का काम करेंगी शताब्दी एक्सप्रेस। अब तो ट्रेन 18 है ना, अब ना मैंने क्या कहा कि एक ही दिन वो अप एंड डाउन का काम करेंगी। सबसे तेज ट्रेन कौन? शताब्दी एक्सप्रेस है। मेरी बात समझना, बिल्कुल तेजस आपसे कह रहे हो, लेकिन मैंने क्या कहा कि एक ही दिन वो अप एंड डाउन करेंगी। ठीक है, आ रही बात समझ में? एक ही दिन अप एंड डाउन करेंगी, वो शताब्दी एक्सप्रेस है, बिल्कुल याद रखना। ठीक है, गरीब रथ की बात करें तो सर 2005 में उन यात्रियों को पूरी तरह से वातानुकूलित यात्रा प्रदान करने के लिए गरीब रथ की शुरुआत की गई, जो राजधानी एक्सप्रेस और शताब्दी एक्सप्रेस में सफर नहीं कर सकते हैं, सफर नहीं कर सकते हैं। आई बात समझ में? मैंने क्या पूछा कि सर गरीब रथ किसे कहेंगे? नाम का गरीब है, खाना वाना कुछ नहीं, पेंट्री कार तो है ही ना, यहां पेंट्री कार है ही नहीं, बिल्कुल याद रखना। नाम का गरीब रथ है ये। ठीक है, 2005 में शुरू किया गया था। गरीब रथ सबसे पहले कहां चला था, कब चला था? तो सहरसा बिहार से अमृतसर पंजाब के लिए पहली गरीब रथ ट्रेन यात्रा चलाई गई थी। समझना, पहली बार गरीब रथ कब से कहां तक? तो सहरसा बिहार से अमृतसर पंजाब के लिए चली थी। चलिए आइए कुछ एमसीक्यू देखते हैं। सवाल नंबर 1, रेलवे बोर्ड के स्थापना के समय गवर्नर जनरल कौन थे? मेरे प्यारे दोस्तों, मुझे पता है कि रायपुर नया रायपुर है। जब मैं अटल नगर बता सकता हूं तो नया रायपुर बता सकता था ना, लेकिन समझ लो, समझने की चीजें हैं। रेलवे बोर्ड के स्थापना के समय गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड डलहौजी, लॉर्ड कर्जन, लॉर्ड वेलेस्ली, लॉर्ड डफरिन। सवाल नंबर 1 जल्दी। बिल्कुल गलत सवाल, बिल्कुल गलत जवाब। मैंने पूछा आपको रेलवे बोर्ड की स्थापना, ना कि रेलवे की स्थापना। कर दिए ना बच्चों वाली बातें। सर अगर पूछता कि रेलवे की स्थापना के समय गवर्नर जनरल कौन, तब आप कहते 1853। यह कहानी है 1905 की। यह कहानी है 1905 की। यह कब की कहानी है? 1905 की कहानी है। यानी रेलवे बोर्ड की स्थापना कब की गई? 1905 में की जाती है। उस समय वायसराय कौन होते हैं? लॉर्ड कर्जन। कौन होते हैं? लॉर्ड कर्जन। डलहौजी 1853 में। क्लीन बोल्ड। अरे साहब, तेजस सबसे तेज है, लेकिन शताब्दी एक्सप्रेस एक ही दिन वो अप एंड डाउन करती है, इसीलिए वो सबसे तेज। जबकि तेजस की बात ओवरऑल पूछा जाए तो सबसे तेज ट्रेन कौन? तो तेजस एक्सप्रेस होगा। ठीक है, रेलवे कोच फैक्ट्री हैज बीन एस्टेब्लिश्ड इन विच डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र? रेलवे कोच कारखाना महाराष्ट्र के किस जिले में स्थापित किया गया है? लातूर, औरंगाबाद, नागपुर, मुंबई। सवाल नंबर 2 जल्दी। सवाल नंबर 2 बच्चे, रेलवे कोच कारखाना महाराष्ट्र किस जिले में स्थापित है? तो कहां पे? लातूर में है। कहां पे? लातूर में है। कहां पे? लातूर में। सवाल नंबर 3 कहता है सर इंडियन रेलवेज हैज इंटर्ड इनटू एन एग्रीमेंट विथ विच कंट्री फॉर मैन्युफैक्चरिंग 800 हाई स्पीड लोकोमोटिव? भारतीय रेलवे ने 800 हाई स्पीड इंजनों के निर्माण के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? फ्रांस, चीन, जापान, अमेरिका। सवाल नंबर 3
तो हाई स्पीड इंजनों के निर्माण के लिए किस देश के साथ समझौता किया भारत ने? फ्रांस के साथ। किसके साथ? फ्रांस के साथ समझौता किया है, याद रहेगा, फ्रांस के साथ समझौता किया था। सवाल नंबर 4। अच्छा ये देखो, भारतीय रेलवे और फ्रांस की कौन सी कंपनी? तो सर फ्रांस की एल्स्टॉम कंपनी के बीच हुए समझौते के अनुसार भारतीय रेलवे मेक इन इंडिया के तहत 11 साल में यह कंपनी देश में 800 इंजन बनाएगी। कितने? 800 इंजन बनाएगी। और 2015 में इसके लिए 20,000 करोड़ रुपया का समझौता हुआ था। कब? 2015 में, यानी मोदी गवर्नमेंट आने के बाद। 2017-18 में और 2018-19 में 2019-20 में 100 इंजन का निर्माण किया जाएगा। और 2022 से अब यह सवाल बनेगा कि किस वर्ष से हर साल 100 इंजन का निर्माण किया जाएगा? तो 2022 से। किससे? 2022 से हर साल 100 इंजन का निर्माण होगा। सवाल नंबर 4 कहता है भारतीय रेलवे ने किस वर्ष तक ट्रैक के रख रखाव, निरीक्षण, निगरानी, रिलेइंग हेतु पूर्ण मशीनीकरण करने की योजना बनाई है? सवाल नंबर 4। जल्दी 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 बच्चे। तो सर भारतीय रेलवे ने कब तक? भारतीय रेलवे 2024 तक पूर्ण रूपेण इलेक्ट्रिफिकेशन यानी विद्युतीकरण का भी लक्ष्य रखा है। पूर्ण रूपेण विद्युतीकरण का भी लक्ष्य रखा है, याद रहेगा। पूर्ण रूपेण विद्युतीकरण, इलेक्ट्रिफिकेशन का भी लक्ष्य रखा है 2024। और ट्रैक के रख रखाव, निरीक्षण हेतु पूर्ण रूपेण मशीनीकरण योजना 2024 है। सवाल नंबर 5 कहता है कि विच इज द कंट्रीज फर्स्ट रेलवे स्टेशन टू बी रिडेवलप्ड इन अ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड, यानी पहला स्टेशन जो सार्वजनिक निजी साझेदारी के तहत पुनर्विकास करने वाला देश का पहला रेलवे स्टेशन है, क्या होगा? जल्दी जल्दी। ये क्या होगा बच्चे? ये होगा आपका हबीबगंज, जो कहां पड़ता है? ये भोपाल में। कहां पड़ता है? भोपाल में, मध्य प्रदेश में पड़ता है। यानी पहला रेलवे स्टेशन जो सार्वजनिक निजी साझेदारी, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत डेवलप किया गया है, हबीबगंज। ठीक है, आगे देखो। भोपाल के उपनगरीय इलाके में हबीबगंज रेलवे स्टेशन को पीपीपी मॉडल पर तैयार किया गया। ठीक है, तो किसे दिया गया रख रखाव के लिए? भोपाल स्थित लोकल कंपनी वहां के बंसल समूह को 8 वर्षों के लिए दिया गया 2016 में। तो सर कब तक रहेगा ये 8 वर्ष तक? तो 2024 तक रहेगा। 2024 तक रहेगा। लखनऊ मेट्रो की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? जल्दी यार, मजा नहीं आता है। अगर सेशन अच्छा लगता है तो लाइक तो कर सकते हो मेरे प्यारे, लाइक तो कर सकते हो ना, तो लाइक कर दो जरा। बिल्कुल आपका इनाम तो लेने के लिए बैठे हैं। दिनेश पटेल नाम ले लिया, लाइक तो कर दो। लखनऊ मेट्रो की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो लखनऊ मेट्रो की शुरुआत 5 सितंबर 2017 को किया गया था। 5 सितंबर 2017 को किया गया था। ठीक है, सवाल नंबर आगे देखो। भारतीय रेलवे की पहली ट्रेन कौन सी है जिसके सभी कोच में स्वचालित दरवाजे और सुरक्षित गैंगवे हैं? विच इज द फर्स्ट ट्रेन ऑफ इंडियन रेलवेज टू हैव ऑटोमेटिक डोर्स एंड सिक्योर्ड गैंगवेज फॉर ऑल कोचेज, यानी बिल्कुल खुद खुलेगा, खुद बंद होगा, जैसे मेट्रो में बंद होता है खुलता है। तो क्या होगा? ये कौन सा ट्रेन है सर? ये हो बच्चे तेजस एक्सप्रेस, जो सबसे तेज ट्रेन और पहली प्राइवेट ट्रेन मानते हैं इसे हम। पहली प्राइवेट ट्रेन मानते हैं, पहली प्राइवेट ट्रेन माना जाता है ये। ठीक है, याद रहेगा। तो जरा कमेंट बॉक्स में बताओ कि पहली तेजस एक्सप्रेस कहां से कहां तक चली थी? पहली तेजस एक्सप्रेस कहां से कहां तक चली थी? जल्दी, पहली तेजस एक्सप्रेस कहां से कहां तक चली थी? देखते हैं कौन जवाब देता है पहला। 4 अक्टूबर 2019 को लखनऊ और नई दिल्ली के बीच, लखनऊ और नई दिल्ली के बीच शुरू की गई तेजस एक्सप्रेस भारत की पहली निजी ट्रेन है। भारत की पहली निजी ट्रेन है। कहां से कहां तक चला था बच्चे? लखनऊ से लेकर नई दिल्ली तक, नई दिल्ली तक। ठीक है, चलो। विच रेलवे स्टेशन फर्स्ट यूज्ड द मेमू सर्विस? किस रेलवे डिवीजन ने सबसे पहले मेमू सर्विस का उपयोग किया था? बिलासपुर डिवीजन,
लखनऊ डिवीजन, हावड़ा डिवीजन, धनबाद डिवीजन? बताओ सवाल नंबर 8 जल्दी। तो किस रेलवे डिवीजन ने सबसे पहले मेमू सेवा का उपयोग किया था? बिलासपुर डिवीजन, जो कहां पड़ता है ये? सीधी छत्तीसगढ़ में। कहां पड़ेगा? छत्तीसगढ़ में। अब दूसरा सवाल, आप सोचते कि सर मेमू का फुल फॉर्म बता दो आप ही। व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ मेमू? मेमू का पूर्ण रूप क्या है? मेन लाइन एनर्जी मल्टीपल यूनिट, मेन लाइन इलेक्ट्रिकल मल्टीपल यूजेज, या मेन लाइन इलेक्ट्रिकल मल्टीपल यूनिट, या मेनली इलेक्ट्रिकल मल्टीपल यूजर? जल्दी यार, इतने जबरदस्त सेशन लेकर आते हैं आपके लिए, फिर भी बच्चे आते नहीं है। अब कहेंगे सर हमारा सिलेक्शन नहीं होता है। बताओ क्या होगा फुल फॉर्म? मेन लाइन इलेक्ट्रिक मल्टीपल यूनिट, मेन लाइन इलेक्ट्रिक मल्टीपल यूनिट, ये इसके फुल फॉर्म है। ठीक है। किस वर्ष सभी ट्रेनों में सभी डिब्बों के लिए, सभी यात्री ट्रेनों में सभी डिब्बों के लिए अनिवार्य पंखे और रोशनी की व्यवस्था की गई है? 1950, 1951, 1952 या 1955? जल्दी। तो कहता किस वर्ष सभी ट्रेनों में सभी डिब्बों के लिए अनिवार्य पंखे और रोशनी की व्यवस्था की गई थी? 1951 में। 1951 से ही, यानी देश की आजादी के बाद से ही सभी यात्री ट्रेनों में अनिवार्य पंखे और रोशनी की व्यवस्था की गई थी। ठीक है। सवाल नंबर 11, नागपुर डिवीजन किस जोनल मुख्यालय में स्थित है? नागपुर डिवीजन इज लोकेटेड इन विच जोनल हेडक्वार्टर? नवी मुंबई, जबलपुर, बिलासपुर या मुंबई सीएसटी? सवाल नंबर 11 जल्दी। सवाल नंबर 11, नागपुर डिवीजन की जोनल मुख्यालय में स्थित है। हमारी लैंग्वेज सही नहीं है? अच्छा, बता दो बच्चे कैसे क्या बताना होगा। नागपुर डिवीजन की बात करें तो किस जोनल मुख्यालय में स्थित है? यह बिलासपुर में है। किसमें? बिलासपुर जोनल मुख्यालय में स्थित है। अब देखना बिलासपुर जोनल मुख्यालय में क्या क्या है। तो बिलासपुर 1, रायपुर 2, नागपुर, वो पूरे के पूरे दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे जोन के मुख्यालय बिलासपुर में स्थित है। वर्तमान समय में कितने रेलवे जोन? तो वर्तमान समय में 18 रेलवे जोन है। कितने? 18। 18वां कौन सा होगा? वाइजाग यानी विशाखापत्तनम। विशाखापत्तनम ये 18वां रेलवे जोन है, बिल्कुल याद रखना। ठीक है। किस प्रधानमंत्री ने महामना एक्सप्रेस की शुरुआत की? वाजपेयी, मनमोहन सिंह, नरेंद्र मोदी, मोरारजी देसाई? जल्दी। बच्चे बताना कि कैसे बोला जाएगा। देखो आप ही लोग तो सिखाओगे यार। बताओ कैसे बोलना, कैसे क्या पढ़ना, कौन बताएगा हमें? ठीक है, तो वीडियो खत्म होने के बाद जरूर बताना। किस प्रधानमंत्री ने महामना एक्सप्रेस की शुरुआत की थी? तो नरेंद्र मोदी ने महामना एक्सप्रेस की शुरुआत की। किसने? नरेंद्र मोदी ने महामना एक्सप्रेस की शुरुआत की थी। ठीक है। पहली महामना एक्सप्रेस ट्रेन को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा, किसके द्वारा? तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा कब? तो 22 जनवरी 2016 को वाराणसी जंक्शन से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, जैसे अभी हम लोग इस लॉकडाउन का मजा ले रहे हो ना, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए माध्यम से रवाना किया था, जो वर्तमान में भारतीय रेलवे संगठन के उत्तरी रेलवे जोन के स्वामित्व और संचालित में काम कर रहा है। सवाल नंबर 13, किस वर्ष भारतीय रेलवे ने ऑनलाइन ट्रेन आरक्षण और टिकट प्रणाली शुरू की? जल्दी। जल्दी बताओ, किस वर्ष भारतीय रेलवे ने ऑनलाइन ट्रेन और आरक्षण और टिकट प्रणाली की शुरुआत की? तो ऑनलाइन की बात करेंगे, जो हम IRCTC लॉग इन करते हो ना, IRCTC लॉग इन करते हो ना, ये शुरुआत 2002 से देखने को मिला है।
2 से देखने को मिला है। तो अब सवाल बनता है, कई लोगों से पूछा जाए कि सर बता दो आईआरसीटीसी का फुल फॉर्म, तो कम से कम 2 बार तो सोचेंगे, 2 बार सोचेंगे। यानी इंडियन रेलवे कैटरिंग एंड टूरिज्म कॉर्पोरेशन की बात करते हैं। यह शुरुआत 2002 से किया गया, यानी आईआरसीटीसी वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन टिकटिंग की शुरुआत 2002 में आई टिकट के माध्यम से शुरू किया गया था। और पता है पहले बच्चों होता क्या था कि हम टिकट बुक किए और जो एड्रेस दिए वो एड्रेस में वो टिकट भेजा जाता था कुरियर के माध्यम से। आज तो सर मोबाइल दिखा देते हैं, हमारा काम बन जाता है। आज हम मोबाइल दिखा देते हैं, हमारा काम बन जाता है। और उस समय सोचो टिकट कुरियर पर भेजा जाता था रेलवे के द्वारा, ठीक है। Who was the first chairman of रेलवे बोर्ड इन इंडिपेंडेंट इंडिया? स्वतंत्र भारत में रेलवे बोर्ड का पहला अध्यक्ष कौन था? केसी बाकले, एफसी बदवार, जी पांडे, अश्विनी लोहानी। सवाल नंबर 14, जल्दी जल्दी जल्दी। तो स्वतंत्र भारत में रेलवे बोर्ड का पहला अध्यक्ष कौन था? एफसी बधवार। स्वतंत्र भारत की बात करते हैं यानी 1947, 1947 के बाद में, ठीक है। तो भारतीय रेलवे बोर्ड का गठन 1942 में रेलवे के एक मुख्य आयुक्त के रूप में किया गया। अब सवाल बनेगा कि सर भारतीय रेलवे बोर्ड का गठन कब किया गया? 1922 में, ठीक है। बोर्ड का गठन 1922 में रेलवे के एक मुख्य आयुक्त के रूप में किया गया, जो पूरी तरह सरकार को सलाह मशवरा देता था। अब ये आपको मैच ऑफ द फॉलोइंग करना है, मिलाना है, निम्नलिखित का मिलान करें। ये सवाल आपके लिए होमवर्क है, ये सवाल आपके लिए होमवर्क है। क्या बच्चे? ये सवाल आपके लिए होमवर्क है। जब नेक्स्ट क्लास लगेगा तब यहां से आपका सफर हम पूरा करेंगे, यहां से आपका सफर हम पूरा करेंगे। तो सेशन कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना। और बच्चे जो भी डाउट है, जो भी लगता है सर कैसे क्या करना है, जैसे अभी आपने कहा था सर बोलने के लिए आना चाहिए, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, हम जरूर अमल करेंगे, सीखेंगे कम से कम। अरे देखो यही तो उम्र है सीखने की, ठीक है। तो मिलते हैं नए सेशन में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया, जय हिंद।